ठंडा में अगर किसी बच्चा को अल्मुनिया हो गया है, सर्दी खांसी जुखाम और कोख बच्चा को फेंक रहा है तो समझ जाइएगा अल्मुनिया है। तो अल्मुनिया के ही बाबा झाड़ फूँक करते हैं और अल्मुनिया का ही पूरा जड़ी और इसका उपाय पता है बाबा को। तो देख लीजिए गाइस, बहान दिए हैं बाबा।